अरे मम्मी मम्मी रुको। मम्मी आप ये कार्डबोर्ड क्यों फेंक रही हो? बेटा फेंकू नहीं तो क्या करूँ इसका बताओ। मम्मी अगर तुम कहो तो मैं इससे एक बहुत ही शानदार चीज बना सकता हूँ। ठीक है बना, मैं भी देखती हूँ क्या बनाता है। ओके चलो मम्मी, दोस्तों, सबसे देखते हैं पहले क्या इन बनाती कार्डबोर्ड है। के टुकड़ों को पानी में डाल देंगे। अब इनको थोड़ी देर के लिए गैस पर उबालते हैं और ये कुछ इस तरह का बन चुका है। अब इसके अंदर ये भी मिला देता वाह। हूँ, इसको अच्छे से मिक्स कर दूंगा। भैया आप क्या बनाने वाले हो? बस तू देखती जा। भैया ये सभी लोग वीडियो को लाइक करेंगे ना? हाँ मिस्टी लाइक जरूर कर लाइक दो करेंगे। जल्दी से। अब जल्दी से इनको फैन से सुखा देता हूँ। अब इनके ऊपर व्हाइट पेपर लगाकर अच्छा सा कलर कर दूंगा। वाओ ये तो बहुत सुंदर लग रहे हैं और अब ये बनकर रेडी है। Nice। मम्मी ये देखो हमने क्या बनाया है।